Hello friends, good afternoon. As you know, you can see me, I'm in my garden. So आज मैं आप लोग से थोड़ा interact करना चाहती थी as because you have seen that all my videos carries certain informations. So अभी अभी seasonal change हो रहा है. You can observe like a lot of लोग बीमार पड़ रहे हैं, किसी को बुखार हो रहा है एंड नाउ इट इज़ अभी तो हमारे भुवनेश्वर सिटी में एंड आसपास बहुत कंजक्टिवाइटिस भी हो रहा है. सो चिल्ड्रन दे आर गेटिंग अफेक्टेड, मोस्टली द स्कूल चिल्ड्रन. सो it is very obvious that when the season change it takes little bit of time to adjust. So मैं आपको इतना ही बोल सकती हूँ आज के इस शॉर्ट वीडियो में. देखिए, नाउ एज द स्कूल्स हैव ऑलरेडी ओपन, इट्स स्पेशली वट एवर माई वट एवर आई एम इंटरेक्टिंग इट इज़ फॉर द मदर्स. सो बच्चों के लिए अभी पढ़ाई बहुत ही बहुत ज़ोरदार पढ़ाई शुरू हो गया है एंड एग्ज़ाम्स आर ऑल्सो फर्स्ट पीरियडिक टेस्ट जो भी हो रहा है अभी स्कूल में, कुछ ना कुछ एग्ज़ाम आने वाला है बिकॉज आफ्टर द वेकेशन जनरली स्कूल में एग्ज़ाम्स रहते हैं. तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ़ योर चिल्ड्रन. एंड आप देखिए कि अगर वट एवर इफ़ यू फील दैट child is coming back to school, coming back to home after the school feeling any uneasy health wise, कुछ भी हो तो आप उनसे बात कीजिए, इंटरेक्ट कीजिए और उनको हमेशा न्यूट्रिशियस डाइट दीजिए. देखिए, इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट व्हाई आई एम सेइंग सो. वी आर ऑल्सो वेरी बिजी इन आवर डे टू डे लाइफ. जनरली it becomes very difficult to balance. लेकिन yes, we can't neglect our children. We have to be very careful because कुछ कुछ ऐसे बीमारियां होते हैं जैसे अभी हमारे यहाँ पर द डेंगू बीमारी विच इज़ बिकॉज ऑफ द मस्कीटोज़, डेंगू मस्कीटोज़. एंड यू नो डेंगू इज़ सच अ fatal disease. We have to be very careful because I have gone through all this because my daughter, she also suffered from such things and I faced many problem during those days to balance with her studies, her exams. So this is my small suggestion to all the mothers, like you always be alert, keep your surroundings clean, uh, just take care of your children, their food and their whatever you are giving, their tiffins or whatever is possible for you as far as possible. Please take care. And seasonal change तो होते रहेंगे because we can't avoid that. And what I can say, देखिए, कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चे बीमार पड़ते हैं, स्कूल बंद हो जाता है एंड समटाइम्स चिल्ड्रन कांट कोप अप विद दिस. सो इट इज़ आवर ड्यूटी एज ए मदर, हुएवर इज़ एल्डर्स प्रेजेंट एट होम, आप थोड़ा कॉपरेट कीजिए. फैमिली मेम्बर्स आर ऑल्सो इक्वली इम्पॉर्टेंट बिकॉज हम सब एक फैमिली में रहते हैं और अगर किसी का कुछ प्रॉब्लम होता है हेल्थ वाइज, so we have to take care. Equal effort we have to give from all of us. We should give that effort that nobody should get affected with any seasonal disease. That's what I can say. So अभी तो मैं यही सोच रही हूँ कि मैं जो भी आपको बता रही हूँ, मे बी इट साउंड्स कि दिस अ वेरी कॉमन थिंग. वाई एम सेइंग, वाई एम मेकिंग दिस वीडियोज़. कभी कभी होता है ना, जैसे ऐसे कॉमन थिंग्स बोलने के लिए भी, डिस्कस करने के लिए भी वी डोंट हैव द टाइम एंड वी जस्ट इग्नोर, जस्ट एज इफ़ वी नो एवरीथिंग. हाँ, हम जानते हैं, हमको पता है लेकिन मैं इस वीडियो के द्वारा अगर 100 में से 50 मदर्स को अवेयर कर सकती हूँ, सो आई फील आई हैव completed my duty. Being a mother, being a woman, so it is my duty to share whatever I feel is important. So मैं होप, आशा करती हूँ कि आप लोग, अभी रेनी सीज़न चल रहा है एंड कभी कभी ऐसा लगता है कि हाँ, जाके बाहर हम लोग बहुत मस्ती करके आएँ, बहुत इन्जॉय करें. रेनी सीज़न इज़ सच अ ब्यूटिफुल सीज़न with everywhere greeneries all around. So you can see my lovely garden. Number of times I have shown you,
but yes, do take care of yourself, take care of your children, their I mean घर का environment, घर का चारों तरफ साफ रखिए, स्वच्छ रखिए, and keep yourself neat and clean, and this is going to definitely going to help you to keep you fit and face every challenges and enjoy the rainy season. But yes, take care of yourself. Thank you. That's all I can say in this video, and have a very good day to all of you, and please watch my videos and subscribe my channel, and I need your support, and very soon I'm going to show you some nice fresh videos. Till then, take care. Bye bye.